और ये कॉकटेल है, ये भी कॉकटेल है, ये गेमिंग कॉकटेल है। और ये फिंचेस है, फिंचेस माशाल्लाह ये बहुत अच्छी हैं यहाँ पे। ये ऑस्ट्रेलियन है, वो बहुत अच्छी खासियत है इसके अंदर। ये देखिए माशाल्लाह बड़ी अच्छी व्यू है ये सारी माशाल्लाह जी। यहाँ पे क्रीमिनो वाइट कॉकटेल पड़ा हुआ है यहाँ पे माशाल्लाह। ये देखिए ये ब्रीडिंग प्रोसेस की चल रही है। ये देखिए ये लवर्ड के पीसीज हैं, बहुत अच्छे हैं। अभी ये भी पट्टे हैं, अब इनको मैंने यहाँ रखा है सेल्फ करने के लिए। और ये देखें ये लव है, और ये लवर है। देखेंगे कि इसको अब करना क्या है। इसके ये ब्रीडिंग प्रोसेस पे चल रहा है अभी। ये इसके अब अंडे देखेंगे, अभी अंडे तो नहीं दे सकते क्योंकि अगर अंडे देखे तो ये तोड़ देता है। ये नीचे एक कुत्ते का जोड़ा पड़ा हुआ है, ये और ये लगा लगाया जोड़ा है। ऑस्ट्रेलियन का मादी अंदर है, इसके अंदर है, और ये नर बार बैठा हुआ है। माल जोड़ा नाइस। और ये देखें ये ग्रीमिनो का जोड़ा है, फुल है। ये पीसेस अलग आपको करीब से दिखाने लग पड़ेगा पीसेस। माशाल्लाह ये जो कोकटेल हैं हैंड टाइम बहुत जल्दी हो जाते हैं।